जी प्यारे भाई, ये नर की आंख का शौक का नज़रा चपड़े। ठीक है जी मेरे भाई, साफ आंख है और ये पर देखें। मेरे भाई ये फीमेल का शौक करे। फीमेल की आंख देखें आप, चपड़ी आउट क्लास साफ आंख देख लें आप। ये पर लास्ट कनीज की आ रही है मेरे भाई। ये पंजे में छोड़ के शौक करवाता हूँ जी प्यारे भाई। ये लगा हुआ जोड़ा है मेरे भाई, शौक आप कर ले। साफ इनकी आंखें हैं। ठीक है, शौक मैंने भाइयों को करवाया, बंदा कोई पास है नहीं था, बच्चा है जिसके साथ वीडियो बनाई है। ये शौक करें ज़रा आंखों का, साफ आंखें हैं मेरे भाई। जोड़ा ये लगा हुआ है, चेक कर लें। जिस भाई की समझ में आए मेरे साथ रब्ता करें। लोकेशन लाहौर शहर।